کوشش جو کر رہے تھے اپنی مالی مشکلات کو دور کرنے کے لیے, اس میں کامیابی کے چانسز تھوڑے سے بڑھ جائیں گے. آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگوں کی الجھنیں, پریشانیاں, رکاوٹیں جو کہ ذہنی طور کے بڑھتی ہیں, اس کا سلوشن جہاں پہ ملے گا وہیں پہ آپ لوگوں کو ازدواجی طور کے اوپر مشکلات کا حل بھی مل جائے گا. کیونکہ آپ کے کاروبار بزنس ریلیٹ کرتی ہیں, ان میں آپ لوگوں کو بہتری, بڑھاوا, فائدہ مل جانا بائی دس کے آس نہیں ہے. پلاننگز, اپنی خواہشات, اپنی سوچ, اس کو ظاہر کر دینا اتنا زیادہ امپورٹنٹ نہیں ہے. السلام علیکم. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. میں اسٹرالوجر سعید مصور علی سمجھانی. ہمارا ویکلی پروگرام جو کہ انشاءاللہ 23 سے لے کے 29 اگست تک ہے, یہ اس منتھ آف اگست کا آخری ہفتہ ہوگا, اور اس کے بعد انشاءاللہ جو ویک آئے گا اس میں ماہ سپٹمبر شروع ہو چکا ہوگا. اس ہفتے کی امپورٹنس اپنی جگہ, لیکن پلانٹری پوزیشنز کی ابتدا کرنے سے پہلے آپ لوگوں کو علم ہے کہ میں انشاءاللہ سپٹمبر کے پہلے ہفتے میں موجود ہوں گا کراچی میں, پہلی سے لے کے 7 سپٹمبر تک. ایسے تمام بہن بھائی جو کہ کراچی ہیں, اس کے ارد گرد کسی بھی شہر میں, اور آپ لوگ مجھ سے ملنا چاہتے ہیں, آپ لوگ اسکرین کے اوپر نظر آنے والے میرے موبائل نمبرز کے اوپر اپائنمنٹ لے کے مجھے کراچی میں مل سکیں گے. پلانٹری اسپیکٹس میں دیکھا گیا تو اس میں 12 منقطع البروج میں پہلا گاڑ ایکسن ایریز برج احمد. ایریز پورا ویک نسبتا خوشگواری کی طرف جاتا نظر آتا ہے, کیونکہ اس کبارڈ سے آپ لوگوں کی لاسٹ ویک میں بننے والی کنجنکشن کے نظر جبرن کے علاوہ اس ویک میں جب کنجنکشن کی نظر ختم ہو رہی ہے تو آپ لوگوں کو ایسے پرابلم نہیں سن سکتے, کیونکہ آپ لوگوں کے فائنینسز کے اعتبار سے, آپ لوگوں کے کہیں نہ کہیں پہ پیسے کو لے کے تھے, آمدن کو لے کے تھے, یہ تمام تر چیزیں سارٹ ہونا شروع ہوں گی. اس کے علاوہ آپ لوگوں کی زندگی میں دیکھا جائے, آپ لوگوں کے ایسے امور جو کہ عزیز و قارب رشتہ دار بہن بھائیوں کے اعتبار سے چل رہے تھے, ان میں کہیں مس انڈرسٹینڈنگس تھی, آپ لوگ چیزوں کو وہاں پہ زیادہ وقت دینا شروع کریں گے, پرابلم کو سارٹ آؤٹ کرنے کی کوششوں میں لگ جائیں گے. اس کے ساتھ آپ لوگ ٹریول کا شوق رکھتے ہوئے نظر آئیں گے تفریح کے اعتبار سے, لیکن کچھ ٹریولز ایسے بھی ہوں گے جو کہ کریئر یا بزنس کے ریلیٹ ہوں گے, اور انہی چیزوں میں آپ لوگ زیادہ فوکس یا زیادہ توجہ رکھے ہوئے نظر آئیں گے. اس کے علاوہ اس ہفتے میں دیکھا جائے تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں فیملی میرٹس کے لیے تھوڑی سی اضافی توجہ کی ضرورت رہے گی, اور یہی توجہ آپ لوگوں کو اپنی محبت سے جڑے ہوئے معاملات میں بھی رکھنے کی ضرورت ہے, کیونکہ محبت سے جڑی ہوئی کچھ چیزیں آن اینڈ آف آپ لوگوں کے لیے پرابلمارک ہو سکتی ہیں, اور یہ پرابلمز آپ کی زندگی میں پرولانگ کر سکتی ہیں, اور انہی چیزوں کو آپ لوگوں کو سارٹ کرنے کی بہت اشد ضرورت ہے. اس ویک میں دیکھا جائے تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ آپ لوگوں کے شناختی رجحانات جو چل رہے تھے ان میں مسائل پریشانیوں کو قدر کمی ملتی ہوئی نظر آئے گی. آپ لوگوں کو کاروبار کو بڑھانے کے وسائل ملیں گے, کچھ نئے ایگریمنٹس طے ہو سکتے ہیں, لیکن آپ لوگوں کے لیے سب سے خوبصورت ٹائم جو اس ہفتے کا ہوگا وہ ویکینڈ کے اوپر جا کے ہوگا, جس میں آپ لوگوں کو اپنی حسب منشا نتائج بھی مل سکتے ہیں, کچھ پرابلم مسائل پریشانیاں جو چل رہی ہیں ان کا سلوشن ملتا ہوا نظر آتا ہے, اور اس کے ساتھ اسی ویک میں آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگوں کے ایسے رجحانات, ایسے معاملات, ایسی توقعات جو کہ آپ لوگ اپنے قریبی لوگوں سے کرتے ہیں, سوشلی طور کے اوپر لنکڈ افراد کے ساتھ کرتے ہیں, ان میں آپ لوگوں کو نسبت قدرے خوشحالی ملتی ہوئی نظر آئے گی. تو اس اعتبار سے یہ پورا ویک ایریز والوں کے لیے قدرے خوشبختیاں زیادہ رکھے ہوئے نظر آتا ہے. احتیاط کے طور کے اوپر دیکھا جائے تو آپ لوگوں کو تھوڑا سا اپنی فزیکلی طور کے اوپر ہیلتھ میں خاص کیئر کرنے کی ضرورت ہوگی, اور نہ صرف فزیکلی طور کے اوپر ہیلتھ میں بلکہ اگر آپ لوگوں کی اس ہفتے میں کسی بھی طور کے اوپر کوئی سرجری ڈیو ہے, کوئی میڈیکل کا پروسیجر ہے, تو اس اعتبار سے بھی آپ لوگوں کو خاص توجہ جو ہے یہ رکھنے کی ضرورت ہے اس پورے ویک میں. اس اعتبار سے یہ پورا ہفتہ دیکھا جائے تو یہ ویک آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگوں کو جو روحانی برکت کے طور کے بہت سختہ دینے کی ضرورت ہے, وہ سختہ آپ لوگوں کا رہے گا. بہت والے دن حسب تو کسی بھی سب رنگ کی چیز کو ایگزاٹکس اینڈ ٹورس پروڈیوسر. ٹورس آپ لوگوں کے لیے پورے ویک کو دیکھا جائے تو یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگوں کے لیے کہیں نہ کہیں پہ کچھ پرابلمز زندگی میں ایسے نظر آتی ہیں کہ جن میں آپ لوگوں کو سنبھالنا بہت اشد ضروری ہے. کیونکہ اس ہفتے میں خوشبختیاں آپ لوگوں کے لیے یہ رہنے والی ہیں کہ آپ لوگ حقیقی طور کے اوپر اپنی ذات سے لوگوں کو جو فائدہ پہنچانا چاہتے ہیں, بلیس کرنا چاہتے ہیں, اپنی ذات سے جو بلیسنگز والا معاملہ ہے وہ تو آپ دوسروں کو پہنچا دیں گے, دوسروں کو فائدہ بھی مل جائے گا, فیور بھی مل جائے گی, آپ لوگوں کو خوشبختی بھی بہتر طور کے اوپر دوسروں کو دے دیں گے. لیکن آپ لوگوں کے لیے یہ ہفتہ سوچ میں جو مثبت پہلو ہیں ہر شخص کے لیے, اس میں کچھ لوگوں کو آپ لوگوں کو کیٹیگرائز کرنا بہت ضروری ہے. کیٹیگرائزیشن
ہوگی تبھی آپ لوگوں کے معاملات زندگی خوشگوار رہیں گے، کیونکہ کچھ لوگ آپ کی زندگی میں ایسے نظر آتے ہیں کہ جن کی طرف سے آپ لوگوں کو اتنا زیادہ فیورز نہیں مل رہے ہیں، تو اس اعتبار سے لوگوں کو کیٹیگرائز رکھیں، کیٹیگرائزیشن ہوگی تو معاملات زندگی آپ لوگوں کے لیے اتنے پرابلم آئے گی انشاءاللہ نہیں رہیں گے۔ اس کے علاوہ اس ویک میں دیکھا جائے تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں قدرے خوشبختی سے دباڑ سے بھی نظر آتی ہے کہ آپ لوگ کہیں پہ اپنی فائنینسز کو لے کے جو پریشان تھے، مالی مشکلات کو لے کے جو پریشان تھے، ان میں آپ لوگوں کو قدرے تھوڑا سا چیزیں ریلیف ملنا شروع ہوں گی، لیکن پلاننگ کی پھر بھی آپ کو اشد ضرورت ہے، کیونکہ پلاننگز رہیں گی تو آپ لوگوں کے خانہ مال میں جو موجود ہے مریخ آپ کی زائٹ کے بارے میں گھر کا لارڈ پلانٹ، وہ آپ لوگوں کو اتنا زیادہ پرابلم نہیں کریٹ کرے گا، تو پلاننگز آپ لوگوں نے قدرے پہلے سے رکھنی ہے۔ اس کے ساتھ ہے اس ویک کی خوبصورتی کو دیکھا جائے تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں آپ کے خود اعتمادی کے بڑھاوے کا ہفتہ ہے، چیزیں آپ لوگ کو بہتر طور پہ سمجھ آنا شروع ہو جائیں گی، آپ لوگ جو بلا وجہ ذہنی طور کے وہ فرسٹریٹڈ تھے، فرسٹریشن کا شکار تھے، اس سے آپ لوگ قدرے تھوڑا سا باہر نکلیں گے۔ اس کے ساتھ اس مہینے کی خوشبختی یا خوبصورتی یہ بھی رہے گی کہ آپ لوگوں کو خانگی ماحول میں پازیٹیوٹی نظر آتی ہے، سواری سے جڑے ہوئے مسائل پریشانیوں کا سلوشن مل جائے گا، آپ لوگوں کے ایسے معاملات جو کہ محبت سے جڑے ہیں، اولاد سے جڑے ہیں، ان میں کہیں نہ کہیں بھی خوشبختیاں آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ باعث راحت ہوں گی۔ پازیٹیو امپیکٹ یہ ہوگا کہ آپ لوگ کا جو محبوب ہے، محبت سے جڑے ہوئے معاملات ہیں، ان میں جو آپ لوگ پرابلم محسوس کر رہے تھے، رکاوٹیں محسوس کر رہے تھے، کہیں پہ خدشات ذہن میں لاحق تھے، کوئی منفی کردار بیچ میں شامل تھے، کافی حد تک چیزیں ریلیکسیشن میں آنا شروع ہوں گی، منفی لوگ آپ کی زندگی سے انشاءاللہ نکلنا شروع ہو جائیں گے۔ اس کے ساتھ اسی ویک میں آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگوں کے ایسے رجحانات، ایسی پازیٹیوٹیز، ایسی بلیسنگز، ایسی بہتری جو کہ آپ لوگ ریلیٹ یا منسلک کر رہے تھے، آپ لوگوں کے شراکت سے جڑی ہوئی چیزوں میں، آپ لوگوں کی ازدواجی زندگی سے جڑے ہوئے پرابلم کے سلوشنز کے اعتبار سے، یا آپ لوگوں کے ذاتی بزنس کے اعتبار سے جو ڈیلنگز ہیں، جو معاہدے ہیں، جو عہد ہیں، ان کو آپ لوگ کسی طور کے اوپر اور زیادہ خوشبخت یا بہتر بنانا چاہ رہے تھے، تو اس اعتبار سے یہ ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں نسبتا زیادہ خوشگوار رہتا ہوا نظر آئے گا۔ آپ لوگوں کے خدشات ذہن سے نکل جائیں گے، وہم وسوسے نکل جائیں گے، آپ لوگ کانفیڈنٹ زیادہ ہو جائیں گے۔ صرف آپ لوگوں کو اس پورے ویک میں جو چیزیں مینج کرنے کی ضرورت ہے وہ آپ کی فائنینشلی طور کے اوپر ہیں، اور کچھ رشتوں کو، کچھ لوگوں کو، کچھ دوستوں کو کیٹیگرائز کر لینا ہے۔ یہ دو چیزیں اگر آپ لوگ اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کر لیتے ہیں تو معاملات زندگی آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو ہوں گے، اور اسی چیز کو بیلنس رکھنے کے لیے آپ لوگ روحانی برکت کے طور کے اوپر جو صدقہ دیں گے وہ اسٹل آپ لوگوں کو اس ہفتے بھی رہے گا۔ منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا جمنائے ورژ جوزا آپ لوگوں کے لیے پورا ویک دیکھا جائے تو یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگوں کی انڈرسٹینڈنگ لیول انشاءاللہ بہتر ہونا شروع ہوگی، جو چیزیں آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی تھیں، جو چیزیں آپ لوگ کہیں نہ کہیں پہ لیک کر رہے تھے، آپ لوگوں کی انڈرسٹینڈنگ لیول اتنی پازیٹیو نہیں تھی، وہ انشاءاللہ اس ہفتے میں بہتر ہونا شروع ہوگی۔ اور اسی سبب ایسے لوگ جو کہ ملازمت کر رہے ہیں، اور ایسی ملازمت جو کہ سیل کی ہے، کمیونیکیشن کی ہے، میڈیا کی ہے، کمیونیکیشن، یا پھر ایسے معاملات جو کہ آپ لوگوں کے لنک اپ کرتے ہیں فیملی میٹرز سے، گھر سے، مس انڈرسٹینڈنگس کی صورت میں خراب ہو چکے تھے، اس ہفتے میں چیزیں نسبتا خوبصورتی کی طرف آنا شروع ہوں گی۔ اس کے ساتھ اسی ہفتے میں آپ لوگوں کی زندگی میں ایسے رجحانات یا ایسے معاملات جو کہ اسٹڈیز سے ریلیٹ کرتے ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں اور بیرون ملک یا ابراڈ یا کسی بھی طور کے اوپر آپ کی خواہش ہے ٹریول کرنے کے اعتبار سے، تو تب بھی یہ ہفتہ نسبتا آپ لوگوں کے پچھلے گزرے ہوئے دو ہفتوں کی نسبت انشاءاللہ پازیٹیو ہوگا، خوشگوار ہوگا، چیزیں آپ لوگوں کے لیے انڈرسٹینڈنگ پوزیشن پہ ہوں گی، جو چیزیں آپ لوگ کرنا چاہ رہے تھے آپ لوگوں کی بیس بہت اچھی بنتی نظر آتی ہے، اور اسی اعتبار سے چیزیں انشاءاللہ گو تھرو ہوں گی۔ اس اعتبار سے یہ ویک آپ لوگوں کی زندگی میں جہاں پہ آپ لوگ خدشات لیے ہوئے ذہن میں چل رہے تھے کہ فائنینشلی طور کے اوپر کہیں مشکلات یا پریشانی آپ لوگوں کے لیے مسئلہ کریٹ کر رہی تھی، وہ نسبتا انشاءاللہ کم ہو جائے گی۔ آپ لوگ اس ہفتے میں زیادہ خود اعتماد ہیں، زیادہ پرجوش ہیں، زیادہ ایکٹیو ہیں، متحرک ہیں، جرت مندانہ اقدامات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، دلیری نظر آتی ہے، سوشلی طور کے اوپر انٹریکشنز گرو کرتے ہوئے نظر آئیں گے، آپ لوگوں کے خواب حقیقت کے رنگ میں ڈھلنے کے لیے آپ لوگ اس بارے میں پلاننگز کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اور اسی ویک میں آپ لوگ اپنی زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ ایسی چیزیں جو کہ آپ لوگوں نے ماضی میں کہیں پہ روک رکھی تھی، ڈسٹرب تھیں، اسٹک تھیں، آپ لوگ اس ویک میں ایسے تمام تر چیزوں کو بھی بہت اچھے انداز میں انشاءاللہ مینج کرنے کی کیپیبلٹی بنا لیں گے۔ اس ویک میں قدرے سب سے خوبصورت چیز آپ لوگوں کے لیے یہ رہے گی کہ آپ لوگوں کو اولاد سے جڑے ہوئے جو پرابلمس تھے ان کا سلوشن ملنا شروع ہوگا، آپ لوگوں کو محبت سے جڑے ہوئے جو مسائل تھے ان کی پازیٹیوٹی دیکھنی نصیب ہوگی، آپ لوگ ایسے معاملات جو کہ ملازمت سے جڑے ہیں، ایسے پرابلمس جو کہ آپ لوگوں کے شراکتی طور کے پر ہیں، دونوں سلجھنا شروع ہوں گے۔ لیکن اگر آپ لوگ شادی شدہ ہیں اور ازدواجی طور کے پر رجحانات آپ لوگوں کے لیے بہتر کرنے کی ضرورت ہے، تو اس میں آپ کی اپنی شاید انوالومنٹ اتنی پازیٹیو نہ ہو،
किसी दूसरे शख्स की इन्वॉल्वमेंट आप लोग अगर बीच में शामिल कर लेंगे तो मामला ज़िंदगी आप लोगों के लिए कदरे ज़्यादा खुशकस्मत और ज़्यादा पॉजिटिव होंगे। इस पूरे वीक में आप लोगों के ऐसे मामला हैं, ऐसी चीज़ें जो कि आप लोग अपने अजीज़ वकारिब बहन भाई और रिश्तेदारों के साथ लेकर चल रहे हैं और कहीं ना कहीं पे माजी में रुकावटें थी, प्रॉब्लम्स थी, तो इस वीक में आप लोग अपने सिबलिंग्स के साथ भी, अपने रिलेटिव के साथ भी अपनी उन चीज़ों को बहुत अच्छे अंदाज में सॉर्ट करते हुए नज़र आते हैं और खदशात जो प्रॉब्लमेटिक चीज़ें हैं उनमें बेहतरी आ जाएगी। इस हफ़्ते में आप लोगों की ज़िंदगी में ख्वाहिशात की बुनियाद के ऊपर आप लोग कुछ नई चीज़ों को शुरू कर सकते हैं और क्योंकि आप मुतहर्रिक हैं, एक्टिव हैं, पुरजोश हैं, तो ख्वाहिशात के बुनियाद के ऊपर कुछ नई चीज़ों को शुरू करना आप लोगों के लिए इंशाल्लाह ब्लेसिंग्स ले आएगा। इस अब पूरे वीक में देखा जा रहा है, ये हफ़्ता आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों को जो थोड़ी सी एहतियात करने की ज़रूरत है वो बहस की है, एग्रेशन की है, और एग्रेशन और बहस को अगर कंट्रोल कर लेते हैं तो बहुत सारी चीज़ें आप लोगों के लिए इंशाल्लाह इस हफ़्ते में पॉजिटिव होंगी। और इसी वीक में आप लोग अपने मामलात ज़िंदगी को खूबसूरत बनाने के लिए जो रूहानी तौर के ऊपर रेमेडी करेंगे सदका की, वो आप लोगों के रहेगी सोमवार वाले दिन हस्बत के किसी भी सफ़ेद रंग की चीज़ के। कैंसर, बुढ़े सरतान, कैंसरियंस आप लोगों के लिए पूरा वीक एनालाइज किया जाए तो ये पूरा हफ़्ता आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों का अंडरस्टैंडिंग लेवल तो बेहतर हो रहा है, लेकिन इसके साथ आप लोगों के लिए इस एतबार से चीज़ें नस्बतन ज़्यादा खुशगवार होंगी कि फैमिली मेम्बर्स का तावन आप लोगों को ज़्यादा मिलना शुरू हो जाएगा। इमोशनली तौर के ऊपर, मॉरली तौर के ऊपर सपोर्ट आप लोगों की दूसरों के साथ बढ़ जाएगी, आप लोगों के दूसरों के साथ लिंक्स में बेहतरी, खूबसूरती, पॉजिटिविटी, ब्लेसिंग्स ज़्यादा रहती नज़र आती। इसके साथ इसी हफ्ते में आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोग कहीं पर जो दूसरों के साथ मिलकर काम करना चाह रहे थे उसमें रुकावटें थी, परेशानी थी, प्रॉब्लम्स थी, उनमें आप लोगों को इंशाल्लाह सोल्यूशन मिल जाएंगे और दूसरे लोग आपकी तरफ रागब होंगे, अट्रैक्ट होंगे, किसी न किसी तौर के ऊपर लोग आपके साथ अटैच रहने की कोशिश करेंगे तो आप लोगों की पर्सनालिटी में थोड़ा सा करिज़मेटिक पहलू आना शुरू होगा, सहरंगेज़ी आना शुरू होगी, लोगों की नज़रों में आपकी इज्जत, वक्त, रुतबे में मुमकिन तौर पे बढ़ावा मिलेगा। इसके अलावा इसी हफ़्ते में देखा जाए तो ये वीक आप लोगों की ज़िंदगी में इस एतबार से भी खुशबख्त और ख़ूबसूरती का हामिल नज़र आता है कि आप लोग अपने ऐसे रवाबत, ऐसे मामलात जो कि आप लोग लिंकअप करते हैं या आप लोग लिंकअप करना चाहते हैं और ये तमाम तर वो मामलात या वो रुझानात हैं जो कि आप लोगों के पर्सनल मैटर्स हैं, जो कि आपकी ज़ाती ज़िंदगी से हैं, निजी ज़िंदगी से हैं, आप लोगों के ऐसे तमाम तर मामलात, ऐसे तमाम तर चीज़ें बहुत अच्छे अंदाज में खुशबख्ती की सूरत में इंशाल्लाह कवर्ड हो जाएंगी। इसके साथ इसी वीक में आप लोगों को ज़िंदगी में अपने करियर को तब्दील करने के मौके मिल सकते हैं, आगे बढ़ने की अपॉर्चुनिटीज़ बहुत अच्छे अंदाज में ग्रो होंगी। ऐसे लोग जो कि किसी न किसी तौर के ऊपर हायर एजुकेशन के लिए कोशिशें कर रहे हैं उनकी कोशिशें कामयाबी की तरफ आती हुई नज़र आती हैं। और इसके अलावा आप लोगों को एक चीज़ जो एहतियात करने की ज़रूरत है वो ये है कि सोशली तौर के ऊपर आपके जितने लिंक्स हैं, जितने ताल्लुकात हैं, इवन आपके फ्रेंड सर्कल्स में भी कुछ लोग हैं, उनको कैटेगराइज़ करना बहुत मायने रखेगा। हर फर्द हर चीज़ के लिए आप लोगों के लिए पॉजिटिव नहीं है, हर फर्द आप लोगों के काम आता हुआ नज़र नहीं आता, कहीं ना कहीं पे चीज़ों में थोड़ा सा लैक रहता हुआ नज़र आएगा, कहीं ना कहीं पे चीज़ों में थोड़ी सी प्रॉब्लम्स, हर्डल्स, मुश्किलात रहती नज़र आती हैं। इस चीज़ को आप लोगों को थोड़ा सा कंट्रोल्ड करना बहुत मायने रखेगा। इसके अलावा इसी हफ्ते में देखा जाए तो ये वीक आप लोगों की ज़िंदगी में इस एतबार से भी ज़्यादा ब्लेस्ड नज़र आता है कि आप लोग अपनी ज़िंदगी में जो सेहत के एतबार से थोड़ा सा परेशान थे, चाहे वो फिज़िकली हो, चाहे इंटरनली हो, चाहे इवन इमोशनली तौर के ऊपर ही क्यों ना हो, इस हफ्ते में आप लोगों की ज़िंदगी में सेहत के एतबार से जो प्रॉब्लम चल रही थी उनका सोल्यूशंस भी आप लोगों को नस्बतन ज़्यादा अच्छे और बेहतर अंदाज में इंशाल्लाह मिल जाएगा। इसके साथ ये वीक आप लोगों की ज़िंदगी में कुछ नए तजर्बात का हामिल है, ज़िंदगी में कुछ नई चीज़ें शामिल हाल रहती हुई नज़र आती हैं। और इसके अलावा इसी वीक में आप लोग अपनी ज़िंदगी में कुछ नए लोगों की एंट्री भी होती हुई नज़र आएगी। जो एहतियात आप लोगों को करनी है इस हफ़्ते में, वो एहतियात आप लोगों की ये है कि आपकी ज़िंदगी में एक तो एक्सपेंसेस को आप लोगों को थोड़ा सा कंट्रोल लाजम रखना चाहिए, और एक्सपेंसेस को कंट्रोल रखने के अलावा आप लोग अपनी ज़िंदगी में कुछ हासिल किस्म के लोगों की हदबंदी या रोकथाम डेफिनेटली तौर के ऊपर रखनी चाहिए, क्योंकि इस हफ़्ते आप लोगों को कहीं ना कहीं पर हासदीन की तरफ से बदनज़री के अलावा कुछ इंतशार ऐसा नज़र आता है कि उनकी रेशा दवानियाँ आप लोगों के लिए बिलावज प्रॉब्लमैटिक हो जाएँ। तो इस चीज़ को आप लोगों ने थोड़ा सा कंट्रोल्ड करने की कोशिश करनी है, और वो मुमकिन तभी होगा कि जब आप लोग ख़ुद से करने के अलावा रूहानी तौर के पर किसी सदका की रेमेडी या ब्लेसिंग का भी साथ लेंगे, और वो आप लोग कर सकते हैं इस पूरे हफ्ते में इब्तदाई तौर के पर सोमवार वाले दिन हस्ब तफ़ी किसी भी सफ़ेद रंग की चीज़ का। लियो बुर्जेस, लियो वालों के लिए ये पूरा वीक एनालाइज़ किया जाए तो आप लोगों के लिए इस पूरे हफ्ते में वसत नज़री, ख़ुद अतमादी, पॉजिटिविटी, दूसरों को अपनी ज़िंदगी में
किसी न किसी तौर के ऊपर अटैच करने की कोशिश में कामयाब हो जाना, दूसरों को कन्विंस कर लेना और खानगी मुश्किलात को बहुत अच्छे अंदाज में टैकल डाउन कर लेना, सवारी से जुड़ी हुई प्रॉब्लम्स, घर से जुड़े हुए मसाइल, ज़मीन से जुड़ी हुई उलझने, हर चीज़ को बहुत अच्छे अंदाज में आप लोग सॉर्ट करते हुए नज़र आएंगे। इसके साथ इसी वीक में आप लोग अपनी ज़िंदगी में कोशिश जो कर रहे थे अपनी माली मुश्किलात को दूर करने के लिए, उसमें कामयाबी के चांसेस थोड़े से बढ़ जाएंगे। लेकिन इस हफ्ते में आप लोग कोशिश ये रखें कि किसी भी तौर के ऊपर किसी शख्स को कर्ज ना दें, अदरवाइज़ आप लोगों के लिए बाद में बिला वजह की मसाइल परेशानियाँ रहेंगी और उसकी वापसी बरवक्त नहीं हो सकेगी। इसके अलावा इसी हफ्ते में देखा जाए तो ये हफ़्ता आप लोगों की ज़िंदगी में ऐसे रवाबत के अतबार से भी बहुत इंपॉर्टेंट, खुशबख्त और पॉजिटिव नज़र आता है, जिनमें आप लोग अपने दूसरों के साथ मिल के काम करने को इम्पोर्टेंस दे रहे हैं, दूसरों के साथ अटैच रह के चीज़ों को लेके चलने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसे मामलों में भी आप लोगों को नस्बतन कामयाबी इंशाल्लाह मिल जाएगी। इसके साथ साथ इसी हफ्ते में देखा जाए तो ये वीक आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों की उलझने, परेशानियाँ, रुकावटें जो कि ज़हनी तौर के बढ़ती हैं, उसका सलूशन जहाँ पर मिलेगा वहीं पर आप लोगों को अज़दवाजी तौर के ऊपर मुश्किल का हल भी मिल जाएगा। आपके कुछ एक्सपेंसेस अगर आप साहिब औलाद हैं तो औलाद की ख्वाहिशात या औलाद की हेल्थ के अतबार से बढ़ते हुए नज़र आते हैं। इस चीज़ की बुनियाद के और आप लोगों को पहले से थोड़ा सा मेंटली तौर पर प्रिपेयर ज़रूर हो जाना चाहिए। और ऐसे लोग जो कि किसी भी तौर के ऊपर किसी जज्बाती रिश्ते में इन्वॉल्व हैं, मोहब्बत से जुड़ी हुई चीज़ें आपकी ज़िंदगी में चल रही हैं, तो तब भी आप लोगों को अपने शरीक मोहब्बत की फरमाइशों की बदौलत थोड़ा सा चीज़ों को सेफ ज़रूर रखना चाहिए फाइनेंशियली तौर के ऊपर। इस पूरे हफ्ते में आप लोगों की ज़िंदगी में काम की जगह के ऊपर आपकी इज्जत, वैल्यू, वर्थ का बढ़ जाना, आप लोगों को कुछ नई जिम्मेदारियाँ, कुछ नई लाइबिलिटीज़ का मिल जाना, आप लोगों को इसके साथ साथ आपकी जो वो ख्वाहिशात जो कि आपके कारोबार बिजनेस रिलेट करती हैं उनमें आप लोगों को बेहतरी, बढ़ावा, फ़ायदा मिल जाना, बई दस के आस नहीं। और इस पूरे हफ्ते में आप लोगों ने जो केयर करनी है, जो एहतियात करनी है, वो एहतियात आप लोगों की ज़िंदगी में एक तो कर्ज के अतबार से है, किसी शख्स को देना आप लोगों के लिए बाद में प्रॉब्लमैटिक हो सकता है, और दूसरी जो एहतियात या केयर आपने करनी है वो एहतियात केयर आप लोगों की रहेगी। कुछ नए एग्रीमेंट जो आप लोग कर रहे हैं उसमें डॉक्यूमेंटेशन जितनी भी हैं उनको बहुत अच्छे अंदाज में अंडरस्टैंड कर लेना, क्योंकि चीज़ें अगर आप लोग एज अ डॉक्यूमेंटेड प्रॉपर्टी तौर के ऊपर नहीं देख रहे तो आप लोगों के लिए थोड़ा सा बाद में प्रॉब्लम्स होने के चांसेस हैं। इस चीज़ को आप लोगों को अंडरस्टैंड करने की अशद ज़रूरत है। और ये पूरे हफ्ते में ओवरऑल मामलात ज़िंदगी को मज़ीद अच्छा और खुशगवार बनाने के लिए आप लोग रूहानी बरकत के तौर के ऊपर जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा हफ्ते वाले दिन हसब तफ़ी किसी भी ब्लैक कलर की चीज़ का। वर्गो बुर्ज शिमला वर्गन्स आप लोगों के लिए पूरा वीक एनालाइज किया जाए तो ये पूरा हफ्ता आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों की अंडरस्टैंडिंग लेवल बहुत अच्छे अंदाज में डेवलप होने जा रही है। आप लोगों को वो चीज़ें जो कि आपसे पहले शायद समझ नहीं आ रही थी या बिला वजह आप लोग लैक कर रहे थे किसी भी तौर के ऊपर, थोड़ा सा आप लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल, आपका मोरल थोड़ा सा लो था, इस हफ्ते की सारी सही चीज़ें आप लोगों के लिए खुशबख्ती के तौर के ऊपर इंशाल्लाह बेहतर हो जाएंगी, बढ़ावे की तरफ आती नज़र आती है, ब्लस्ट नज़र आती हैं, और आप लोग अपनी ज़िंदगी में उलझन, परेशानी, प्रॉब्लम्स जो कि ज़हनी तौर पर लिए हुए नज़र आते थे उससे आप लोग कदरे नस्बत अंदाज में इंशाल्लाह रिकवर कर लेंगे। इसके अलावा इसी हफ्ते में देखा जाए तो ये हफ़्ता आप लोगों की ज़िंदगी में ऐसे रवाबत, ऐसे मामलात, ऐसी चीज़ें जो कि आप लोगों की कहीं ना कहीं पे आप लोगों के शराकत की बुनियाद के ऊपर है, आप लोगों की फैमिली बिजनेसेस हैं, सिबलिंग्स के साथ हैं, रिलेटिव के साथ हैं, उनमें आप लोगों को थोड़ा सा चीज़ों को प्रॉपर्ली बैठ के शेयर या डिस्कस ज़रूर कर लेना चाहिए। कुछ खदशात को कम करना बहुत मायने रखेगा, तभी मामलात ज़िंदगी आप लोगों के लिए ज़्यादा खूबसूरत और ज़्यादा पॉजिटिव रहने वाले हैं। इस पूरे हफ्ते में देखें तो ये पूरा वीक आप लोगों की ज़िंदगी में ऐसी चीज़ें और ऐसी ब्लेसिंग्स जो कि आप लोगों की आपके करियर को लेके हैं, आप लोगों के काम को लेके हैं, रोज़गार को लेके हैं, मुलाजमत को लेके हैं, उनमें नस्बतन कदरे खुशगवारी नज़र आती हैं। आप लोग अपनी ऐसी प्रॉब्लम या ऐसे मसाइल जिनको आप लोग मोहब्बत से जुड़े हुए रिलेशन से मंसूब करते हैं और उनमें कोई मिसअंडरस्टैंडिंग्स थी, महबूब से बिला वजह के खदशात थे, नाराज़गियाँ थी और मेंटल फ्रिक्वेंसी आप लोगों की मैच नहीं कर रही थी, तो इस हफ्ते में ऐसी तमाम तरह मुश्किलात आपकी कदरे अच्छे और बेहतर अंदाज में पॉजिटिवली सॉर्ट आउट होना शुरू होगी। इस पूरे हफ्ते में आप लोग अगर साहिब औलाद हैं, औलाद से जुड़ी हुई जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उनका सलूशन या उनके नफसियाती तौर के ऊपर प्रॉब्लम्स का हल आप लोगों को किसी तजर्बेकार शख्स से लाजमी तौर के ऊपर शेयर या डिस्कस करना चाहिए, क्योंकि आपकी अपनी कैपेबिलिटी इस एतबार से नस्बतन थोड़ी सी कम नज़र आती है। इसके अलावा आप लोगों की फ़िज़िकली तौर के ऊपर हेल्थ में इंप्रूवमेंट है, काम की जगह के ऊपर आपके इज्जत, रब्त और
لائبلٹیز کا بہتر طور پہ انجام پا جانا آپ لوگوں کے کام کی جگہ پر آپ لوگوں کی ورتھ ویلیو میں پازیٹیوٹی رکھے گا. اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے ایسے معاملات جو کہ آپ لوگوں کی سوشلی ایکٹیویٹیز ہیں, آپ لوگوں کے سوشل سرکل سے جڑے ہوئے روابط ہیں یا آپ لوگوں کے فرینڈ سرکل سے جڑے ہوئے امور ہیں, ان میں آپ لوگوں کو ہر فرد کے اوپر اپنی پلاننگز, اپنی خواہشات, اپنی سوچ, اس کو ظاہر کر دینا اتنا زیادہ امپورٹنٹ نہیں ہے اور نہ ہی اس کے کوئی رزلٹس آپ لوگوں کو بہت اچھے ملیں گے. تو آپ لوگ کوشش کریں کہ اپنی چیزیں اپنے تک محفوظ رکھیں اور کچھ چیزیں جو کہ ان کی حد تک ہیں صرف انہی محدود چیزوں کو آپ لوگ شیئر کریں, تو معاملات زندگی آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو ہوں گے. اس پورے ہفتے میں اوور آل اپنے معاملات زندگی کو مزید اچھا اور خوبصورت بنانے کے لیے روحانی برکت کے طور کے اوپر آپ لوگ جو صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا بدھ والے دن حسب توفیق کسی بھی سبز رنگ کی چیز کا. لیبرا پرجمیزان آپ لوگوں کے لیے پورے ویک کو انالائز کیا جائے تو لیبرنز آپ لوگوں کے لیے پورا ہفتہ نسبتاً زیادہ خوشگوار اور پازیٹیو اس اعتبار سے ہے کہ آپ لوگ اپنی زندگی میں فوکسڈ اپنا بہت اچھا اور بہتر کرتے ہوئے نظر آئیں گے. آپ لوگ اپنی زندگی میں جس مسئلے پریشانی الجھن سے گزر رہے تھے وہ الجھن پریشانی آپ اپنی زندگی میں بہت اچھے انداز میں مینیج کر لیں گے, سارٹ آؤٹ کر لیں گے. آپ کی زندگی میں چند ایک مخلص لوگ شامل رہیں گے جو کہ آپ کو کہیں نہ کہیں پہ ان کی طرف سے سپورٹ تعاون انشاءاللہ ملے گا. اس کے علاوہ اس ہفتے میں دیکھا جائے تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں غیبی طور کے اوپر مالی مدد بھی ہے. آپ لوگ اپنی کسی بھی مالی مسئلے پریشانی سے گزر رہے ہیں تو اس ہفتے میں آپ لوگوں کو مالی طور کے اوپر خوشبختیاں انشاءاللہ ملیں گی. اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے لیے اس ویک میں دیکھا جائے تو یہ ویک آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگوں کی سٹیبلٹی کا ہفتہ ہے. آپ لوگ چیزیں کہیں نہ کہیں پہ لیک کر رہے ہیں, کہیں نہ کہیں پہ آپ لوگ چیزیں جو ہیں وہ ڈسٹرب محسوس کر رہے ہیں, تو اس ویک میں آپ لوگ اپنی تمام تر ان نگیٹیوٹیز کو بہت اچھے انداز میں مینیج کر لیں گے. یہ کیپیبلٹی آپ کے اندر نظر آتی ہے. اس کے ساتھ اس ہفتے میں آپ لوگ جہاں پہ اپنی پازیٹیو انرجیز کو انہانس کرتے ہوئے نظر آتے ہیں وہیں پہ آپ لوگوں کے اندر اسپرچویلٹی جو امبیلنس چل رہا تھا اس کو بھی بہت اچھے انداز میں آپ لوگ مینیج کرنے کی کیپیبلٹی رکھ سکیں گے یا اس کے اندر کوشش کریں گے. آپ کا روحانیت کے ساتھ جو ربط کسی نہ کسی طور کے اوپر ڈسٹرب تھا آپ لوگ اس کو بہتر کرنے کی کوشش کریں گے. مذہب کے ساتھ اپنا اٹیچمنٹ اور زیادہ اسٹرانگ کرنے کی کوشش کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اور اس اعتبار سے آپ لوگوں کی زندگی میں جو درپیش مشکلات یا پریشانیاں ہیں ان کو سارٹ کر لیں گے. آپ لوگ کافی حد تک اپنی زندگی میں اپنے فوکسڈ کو آن ٹریک لے کے آتے ہوئے نظر آتے ہیں. آپ لوگ ایسی غلطیاں, ایسی کوتاہیاں, ایسے پرابلمز جو کہ آپ لوگ ماضی میں کر رہے تھے آپ لوگ اس ہفتے میں اس طرح کی تمام تر چیزوں کو بہت اچھے انداز میں بہتر کرنے کی صلاحیت رکھے ہوئے نظر آئیں گے. اس ہفتے میں آپ لوگوں کا جہاں پہ خود اعتمادی کا لیول بہتر ہے, سفر آپ لوگوں کے لیے خوشگواری کا سبب فراہم کرے گا, آپ لوگوں کے سبلنگز آپ لوگوں کے لیے سپورٹیو رول پلے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, آپ کے کہیں نہ کہیں پہ گھر کا ماحول آپ لوگوں کے لیے پرسکون ہونا شروع ہو جائے گا, آپ لوگوں کے لیے عزت, ربط اور آپ لوگ کے کریئر اور کاروبار میں جو مشکلات چل رہی تھیں وہ آپ لوگ اتنا زیادہ معنی نہیں رکھیں گے, آپ لوگ اتنا زیادہ ڈسٹرب نہیں ہوں گے. تو ذہنی طور کے اوپر ایک پرسکون کیفیت آپ لوگوں کے لیے اس ہفتے میں انشاءاللہ رہے گی. اس کے علاوہ اسی ہفتے میں دیکھا جائے تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں ایسے الجھنوں کا سلوشن بھی آپ لوگوں کو ملنا شروع ہو جائے گا جو کہ آپ لوگ کہیں نہ کہیں پہ محبت سے ریلیٹ کرتے ہیں, اپنے جذباتی رشتوں سے ریلیٹ کرتے ہیں, ان میں آپ لوگوں کے ایسے سلوشنز ملنا شروع ہو جائیں گے جو کہ آپ لوگ حاسدین کی حد بندی کر لیں, چیزوں کو کلیریفیکیشنز میں لے جائیں, غلط فہمیوں کو بہت اچھے انداز میں مینیج کر لیں. تو یہ تمام تر وہ پازیٹیوٹیز یا وہ پازیٹیو بلیسنگز ہیں جو کہ آپ لوگوں کو اس ہفتے میں انشاءاللہ بہتر صورت میں ملیں گی. اس پورے ہفتے کی جو احتیاط آپ لوگوں کے لیے رہے گی وہ احتیاط آپ کے کام کی جگہ کے اوپر ہے, کام کی جگہ کے اوپر ہے, فزیکلی طور کے اوپر ہیلتھ کے اعتبار سے ہے, اور جب بھی آپ لوگ روڈ کے اوپر ہوں, جب بھی آپ لوگ ڈرائیو کر رہے ہوں, رائڈ کر رہے ہوں, ایون چاہے پیدل ہی کیوں نہ ہو, آپ لوگوں کو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے روڈ کے اوپر. اور اسی اعتبار سے اپنی ان دو چیزوں کو بہتر رکھنے کے لیے آپ لوگ روحانی برکت کے طور کے اوپر جو صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا. ایگزاٹک سائن اسکارپنس برج عقرب آپ لوگوں کے لیے یہ پورا ہفتہ دیکھا جائے تو یہ پورا ویک آپ لوگوں کی زندگی میں اس اعتبار سے نسبتاً زیادہ خوبصورت نظر آتا ہے کہ آپ لوگ صحیح معنی میں جو اپنے ذہنی طور کے اوپر الجھن یا پریشانی کا شکار تھے, آپ لوگوں کو چیزیں سمجھ نہیں آ پا رہی تھیں, آپ لوگ لیک آف ڈیسیژن کا شکار تھے, آپ لوگ دوسروں کی چیزوں کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پا رہے تھے, جذباتی فیصلوں کی طرف بڑھ رہے تھے, بغیر سوچے سمجھے کچھ چیزیں آپ لوگوں نے پچھلے ہفتے ایسے کر دیں کہ جس میں آپ لوگ چیزوں کو فوری طور کے اوپر پک نہ کر پائے, یا دوسروں نے اپنے مطابق آپ کو کسی نہ کسی طور کے اوپر یوز کر لیا, یہ چیز آپ لوگوں کے لیے اس اعتبار سے تھوڑا سا پرابلمیٹک رہتی ہوئی نظر آتی ہے جو کہ پچھلے ہفتے کی, لیکن اس ہفتے میں آپ لوگ نسبتاً تھوڑا سا اپنی ان تمام تر نگیٹو ایبلٹیز سے باہر نکل آئیں گے.
आप लोगों का अंडरस्टैंडिंग लेवल अच्छा रहेगा, आप लोग थोड़ा सा टेम्परामेंट अपना कंट्रोल रखेंगे, आप लोगों को चीज़ें ज़्यादा बेहतर तौर पर समझ आना शुरू हो जाएंगी, आप लोग जज्बाती कैफियत से निकलते हकीकत पसंदाना सोच की तरफ रखते हुए नज़र आएंगे, आप लोग एक्टिव होंगे, पॉजिटिव होंगे, दलेरी आएगी, शुजात आएगी, जुर्रत आएगी और आप लोग अपनी ज़िंदगी में तखीर शुदा काम, इल्तबा शुदा काम बहुत अच्छे अंदाज में मैनेज करने की कैपेबिलिटी बना लेंगे। इसके अलावा इसी हफ्ते में देखा जाए तो यह हफ़्ता आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों की ऐसी उलझने, ऐसी परेशानियां जो कि खानगी तौर पे थी, ऐसे मसाइल जो कि फाइनेंशली तौर के पड़ते, उनको बहुत अच्छे अंदाज में आप लोगों को बैलेंस कर लेंगे, चीज़ें सपोर्टिव रोल प्ले करेंगी। इसके साथ इसी वीक में आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों की इन्वेस्टमेंट्स, आप लोगों के ऐसे रबते जो कि आप लोगों के लिए कहीं ना कहीं पर डिस्टर्ब चल रहे थे, आप लोगों की करियर को लेके, बिज़नेस को लेके या नई इन्वेस्टमेंट्स को लेके, उस एतबार से भी चीज़ें आप लोग कुछ मैनेज करने की कैपेबिलिटी में नज़र आते हैं। आप लोग उलझी हुई चीज़ों को, बिखरे हुए मामलात को यकजा कर लेंगे, समेट लेंगे, तो ये एक बहुत खूबसूरत चीज़ है कि इस हफ्ते में आप लोग मंथ ऑफ अगस्त के इख्तिताम से पहले पहले अपनी ज़िंदगी में चीज़ों को सिस्टमाइज तरीके से तय कर लेंगे। इसके अलावा इसी वीक में देखा जाए तो ये हफ़्ता आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों के ऐसे मामलात, ऐसी चीज़ें मतलब कि आप लोगों की ख्वाहिशात की बुनियाद के ऊपर है, मौके मिलेंगे कि आप अपनी ख्वाहिशात को पूरा कर सकें, आप लोग अपने घर के माहौल में खुशी लेके आ सकें, अपने फैमिली स्ट्रेंथनिंग बॉन्ड को स्ट्रेंथन कर सकें, आप लोग अपनी फैमिली की उलझनों परेशानियों को बेहतर अंदाज में क्लैरिफाई कर सकें, गलत फहमियों के बादल झट जाएं, सवारी से जुड़ी हुई प्रॉब्लम या सवारी की तब्दील की ख्वाहिश के ऊपर चीज़ें अमल पैरा होती हुई नज़र आती हैं। तो इस एतबार से ये पूरा हफ़्ता आप लोगों के लिए नस्बतन ज़्यादा खुशगवारी और ज़्यादा पॉजिटिविटी का हफ़्ता होगा। इस पूरे हफ्ते में देखा जाए तो ये हफ़्ता आप लोगों की ज़िंदगी में इस एतबार से भी ब्लेस्ड नज़र आता है कि फ़िज़िकली तौर के ऊपर आप लोग एक्टिव होंगे, पॉजिटिव होंगे, आप लोग अपनी ज़िंदगी में कम वक्त में ज़्यादा चीज़ों को बेहतर अंदाज में शेड्यूल अप करेंगे, अंजाम देंगे। इसके साथ साथ इसी हफ़्ते में चंद एक एहतियात की भी ज़रूरत है और ये एहतियात है आप लोगों की ज़िंदगी में अपने सोशली तौर के ऊपर सर्कल में कुछ ऐसे लोगों को कैटेगराइज कर लेना कि जो बज़ाहिर आपके साथ बहुत अच्छे हैं लेकिन इंटरनली तौर के ऊपर कहीं ना कहीं पर थोड़ा सा मिसपरसेप्शन रखते हैं, उस चीज़ को मैनेज करना, समझ लेना, अंडरस्टैंड कर लेना आप लोगों के लिए इस हफ्ते में बहुत ज़रूरी है। और इसी चीज़ को बेहतर रखने के लिए आप लोग जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा डेली बेसिस के ऊपर हस्ब तफीक गंदम या बाजरा। सेजिटेरियस प्रोजेक्ट सेजिटेरियंस आप लोगों के लिए पूरा हफ्ता देखा जाए तो ये पूरा हफ़्ता आप लोगों की ज़िंदगी में इस एतबार से नस्बतन ज़्यादा खूबसूरत और पॉजिटिव नज़र आता है कि आप लोग अपनी ज़िंदगी में अंडरस्टैंडिंग लेवल को बेहतर बना सकेंगे। ज़हनी दौर के ऊपर जो थोड़ा सा गुस्से का एलिमेंट आपके ऊपर ज़्यादा हावी था, आप लोग उससे बाहर निकल आएंगे, आप लोग चीज़ों को ज़्यादा रियलिस्टिक अप्रोच के साथ देखने की प्रैक्टिसेस में आ जाएंगे, आप लोग लोगों के साथ अपने रब्त को दोबारा से बहाल करना शुरू करेंगे, आप लोग ज़िंदगी में जो चीज़ें प्लान आउट कर रहे थे और वो उस तरह गो थ्रू नहीं हो रही थी, इस हफ्ते में आप लोग अपनी तमाम तर प्लानिंग्स को बहुत अच्छे अंदाज में मैनेज कर लेंगे। इसके अलावा इसी वीक में देखा जाए तो ये हफ़्ता आप लोगों की ज़िंदगी में ऐसी चीज़ें, ऐसी पॉजिटिविटी जो कि आप लोगों की काम की जगह के ऊपर है, आप लोगों के रोज़गार से, आप लोगों की मुलाजमत से, उनमें खुशबख्ती, बेहतरी, बहाली बढ़ती नज़र आती है, आप लोगों के करियर में ग्रोथ के चांसेस आप लोगों को पॉसिबल है कि मुमकिन तौर पर मिलना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि इस हफ़्ते में आप लोग उतना ज़्यादा जोश में नहीं है, उतना ज़्यादा एग्रेशन में नहीं है, उतना ज़्यादा आप लोग फ्रस्ट्रेटेड नहीं है जितना लास्ट पिछले एक से दो हफ्ते रहे, तो क्योंकि ये हफ़्ता आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों की चीज़ों में काफ़ी हद तक ठहराव रखे हुए नज़र आएगा, आप लोग अपनी ज़िंदगी में चीज़ों को बहुत अच्छे अंदाज में एक रब्त में लेकर जाने की ब्लेसिंग्स में आ जाएंगे, पॉजिटिविटी में आ जाएंगे। इसके साथ साथ आप लोग इसी हफ्ते में अपनी ज़िंदगी में ऐसे रवाबत, ऐसी चीज़ें, ऐसी पॉजिटिविटीज़ जो कि आप लोग मंसूब कर रहे थे कहीं ना कहीं पर दूसरों को, लेकिन इस हफ़्ते में आप लोग ऐसी तमाम तर चीज़ों का क्रेडिट खुद लेना शुरू होंगे, आप लोग अपनी ज़िंदगी में गलत फहमियों को जो कि आपकी अपनी ज़ात के बारे में थी, आपके अपने ख्वाबों के बारे में थी, आपके अपने करियर, अपनी स्टडीज़, अपने गोल्स के बारे में थी, ऐसी तमाम दमर्स परसेप्शंस आप लोग बहुत अच्छे अंदाज में इंशाल्लाह क्लैरिफिकेशंस की तरफ ले आएंगे। तो ओवरऑल ये हफ़्ता आप लोगों के लिए अपनी ज़ात को पहचानने का हफ़्ता है, अपनी ज़ात के बारे में चीज़ों को एश्योर करने का वीक है, अपनी पर्सनालिटी को मज़ीद और ज़्यादा इन्हेंस करने का हफ़्ता है, अपनी खुद तमादी की बिलीव्स के ऊपर आप लोग चीज़ों को बहुत अच्छे अंदाज में मैनेज इंशाल्लाह कर लेंगे। तो ये पूरा वीक आप लोगों के लिए पॉजिटिव बुनियादों के ऊपर तश्कील पाएगा, लेकिन कहीं पर जो थोड़ी सी एहतियात है वह एहतियात आप लोगों की फ़िज़िकली तौर के ऊपर, हेल्थ के अलावा
आप लोगों के काम की जगह के ऊपर कुछ ऐसे लोग ज़रूर मौजूद हैं जो कि आपको कहीं ना कहीं पे थोड़ा सा डिस्टर्ब कर सकते हैं। ऐसे अफराद से थोड़ा सा अवॉइड करना, हदबंदी कायम रखना आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा मायने रखेगी, और यही बुनियाद आप लोगों के पूरे हफ्ते को इंशाल्लाह खुशबख्त रख लेगी। इस पूरे हफ्ते में ओवरऑल चीज़ों को मज़ीद और ज़्यादा पॉजिटिव रखने के लिए आप लोग रूहानी बरकत के तौर के ऊपर जो अपना सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा हफ्ते वाले दिन हस्ब तफरीक किसी भी ब्लैक कलर की चीज़ का। कैप्रिकॉन बुर्ज चाहती कैप्रिकॉन आप लोगों के लिए पूरा हफ्ता देखा जाए तो ये पूरा वीक आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों के अंडरस्टैंडिंग लेवल के अतबार से बहुत ज़्यादा मायने रखने वाला है, क्योंकि आप लोगों का अंडरस्टैंडिंग लेवल ये बेस्ड करेगा कि ये हफ्ते में आप लोगों ने कितनी जल्दी अपनी प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करना है। इस हफ्ते में आप लोगों को कुछ ऐसी खबरें, ऐसी न्यूज़ मिल सकती हैं जिनके बारे में आप लोग मेंटली तौर पर पहले से प्रिपेयर ना हो। इसमें कुछ अच्छी भी हैं और कुछ बुरी भी हैं, तो कोशिश करें कि आप लोग एकदम से जो बुरी खबरें हैं उनको अपने ऊपर हावी मत करें। इस चीज़ के लिए अपने आप को थोड़ा सा स्ट्रांग रखने के लिए आप लोगों को कहीं ना कहीं पे अपने नाम का इसमें आज़म जो है वो डेली बेसिस पे ज़रूर पढ़ लेना चाहिए। इसके साथ इसी हफ्ते में देखा जाए तो ये हफ्ता आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों के सेहत को लेके, आप लोगों की मुलाजमत को लेके, आप लोगों के खराजात को लेके, आपके जहन में खदशात को लेके चीज़ें बेहतरी की तरफ आना शुरू होंगी, जो ख़राबियाँ थी उनमें कमी आना शुरू होगी। तो ओवरऑल ये ग्रेजुअली इस वीक के इस मुनासबत से हफ्ता आप लोगों के लिए खुशगवार है। इसके अलावा ये वीक आप लोगों की ज़िंदगी में सिबलिंग्स के अतबार से ऑन एंड ऑफ थोड़ी सी आप लोगों को मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो सकती हैं, सिबलिंग्स के साथ थोड़ा सा कहीं ना कहीं पर नोक झोंक वाला सिलसिला चलता रहेगा। इस चीज़ को भी कंट्रोल्ड रख लेना आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा मायने रखेगा, क्योंकि अगर ये चीज़ें कंट्रोल्ड इस हफ्ते में नहीं होती तो अगले आने वाले दो हफ्ते इसी चीज़ की नज़र में गुजर जाएंगे। इसके अलावा इस एतबार से ये वीक आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप लोगों के ख्वाबों को हकीकत का रंग मिलना शुरू होगा। जो चीज़ें आप लोग हासिल करना चाहते थे, जो चीज़ें आप लोग किसी ना किसी तौर के ऊपर स्ट्रगल कर रहे थे, मेहनत कर रहे थे, ख्वाब देख रहे थे कि मामलात ज़िंदगी आप लोगों के लिए किसी ना किसी तौर के ऊपर खुशगवार हो जाए, पॉजिटिव हो जाए, मामलात में ब्लेसिंग्स आना शुरू हो जाए, तो उस एतबार से ये हफ़्ता आप लोगों की ज़िंदगी में नस्बतन ज़्यादा खुशगवार और पॉजिटिव होगा कि आप लोग अपनी चीज़ों में नस्बतन मामलात ज़िंदगी रोज़ और शब के अतबार से चीज़ें बेहतरी की तरफ लेके आ सकें और बेहतर तौर के ऊपर उनको सॉर्ट आउट कर सकें। इसके अलावा इस हफ़्ते में देखा जाए तो ये हफ़्ता आप लोगों की ज़िंदगी में आपकी फ़िज़िकली तौर के ऊपर हेल्थ में बेहतरी का हफ़्ता है। आप लोगों के काम की जगह के ऊपर जो बिला वजह की प्रॉब्लम्स थी, बिला वजह की एक हसद का एलिमेंट था वो नस्बतन बहुत अच्छे अंदाज में कंट्रोल्ड हो जाएगा, बल्कि ख़त्म हो जाएगा। तो काम की जगह के ऊपर खुशगवारी का हो जाना आप लोगों को ज़हनी तौर के ऊपर सुकून दिलाएगा। घर में मॉरल सपोर्ट, मैरिटल लाइफ में भी सपोर्ट, और अगर आप लोग साहिब औलाद हैं तो औलाद की तरफ से भी तकवीत मिल जाना आप लोगों के लिए। ओवरऑल रिलेशन की सपोर्ट होना आप लोगों को हकीकत के तौर के ऊपर अपनी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं पे अपने उन ख्वाबों को भी रंग देने की कोशिश करेंगे जो कि शायद आपसे पहले आप लोग सिर्फ सोच रहे थे या आप लोग ये यकीन नहीं रखते थे कि आप लोगों की ये चीज़ें किसी न किसी तौर के ऊपर पूरी हो सकती हैं। आप लोग कहीं ना कहीं पे अपने आप को मॉरली तौर के ऊपर इतना स्ट्रांग महसूस करेंगे, लोग कहीं ना कहीं पे आपके साथ अटैच रहने की कोशिश करेंगे कि आप लोग अपनी हर तरह की चीज़ें जो कि आप सोच रहे हैं, प्लान आउट कर रहे हैं, करना चाहते हैं, उनमें अपने मकासद को हासिल करने के लिए आप लोग रिस्क ज़रूर लेंगे और उसमें मतवक्का तौर के ऊपर कामयाब भी नज़र आते हैं। इसके अलावा इस पूरे हफ्ते में देखा जाए तो ये पूरा हफ़्ता आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों के लिए इस एतबार से भी स्ट्रेंथन है कि आप लोग अपनी ज़िंदगी में जो दरपेश फाइनेंशली तौर पे मुश्किलात थी उनकी वजह से जो परेशान चल रहे थे उसमें भी आप लोगों को चीज़ें ब्लस्ट नज़र आती हैं कि इस ट्रांगी में बहुत मेजर किस्म की प्रॉब्लम्स इंशाल्लाह इस हफ़्ते में आप लोगों को देखने को नहीं मिलेंगी। इस हफ़्ते में आप लोगों को सिर्फ अपने चंद एक मुखलिस लोगों को अपने करीब कैटेगराइज करके रखना है और उन्हीं लोगों से अपनी हर तरह की चीज़ों को शेयर करना है, मशवरा करना है और उनके मशवरों के ऊपर मामलात को तय करना है। तो मतवक्का तौर पे चीज़ें आप लोगों के लिए खुशगवार रहेंगी। इस पूरे हफ्ते में ओवरऑल मामलात ज़िंदगी को मज़ीद अच्छा और खुशगवार बनाने के लिए आप लोग रूहानी बरकत के तौर के ऊपर जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा वेनसडे वाले दिन हस्ब तफ़रीक किसी भी सब्ज रंग की चीज़ का। एक्वेरियस पुरजलफ़ आप लोगों के लिए देखा जाए तो ये पूरा हफ़्ता आप लोगों की ज़िंदगी में इस एतबार से नहायत मैटर करता है कि आप लोग इस पूरे हफ्ते में अपने करियर कारोबार में जो तब्दीलियां लेके आना चाह रहे हैं
चाहे वो जॉब को स्विच करना हो, चाहे वो डिपार्टमेंटल जिम्मेदारियों को चेंज करना हो, चाहे वो करियर बिजनेस में कुछ नई रिफॉर्म्स लेके आना हो, ये तमाम तर वो सोचे हैं जो कि आप अपने जहन में लिए हुए थे। इस हफ्ते में अपनी तमाम तर ऐसी सोचों को आप लोग बहुत अच्छे अंदाज में मैनेज कर लेंगे, बेहतर कर लेंगे, पॉजिटिव कर लेंगे, चीज़ों को संभाले हुए नज़र आते हैं। इसके अलावा इसी हफ्ते में आप लोग अपनी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं पे अपने रिश्तों को संभालने की भी कोशिश में लगे रहेंगे और इसी बुनियाद के ऊपर आप लोग तजदीद की तरफ जाएंगे, तजदीद मरासम की तरफ, और इसी बुनियाद के ऊपर आप लोग सफ़र कर सकते हैं, ट्रैवल कर सकते हैं, और मुतद्दिद ट्रैवल आपकी ज़िंदगी में नज़र आते हैं, सेहत की गर्ज से, करियर की गर्ज से, रिश्तों को बेहतर बनाने की गर्ज से। इवन ऐसे लोग, ऐसे एक्वेरियंस लोग जो कि अपने स्टडीज़ के अतबार से बिरूने मुल्क सफ़र की हसूल की ख्वाहिश रखते हैं, आप लोग भी अगर कोशिश करें तो आप लोगों को नस्बतन कामयाबी के चांसेस मिल जाएंगे। इस वीक में आप लोगों को अपने करियर कारोबार से जुड़ी हुई जितनी भी चीज़ें हैं उनको सिस्टमाइज तरीके से प्लान आउट करना बहुत अशद ज़रूरी है। चीज़ें अगर प्लानिंग में रहेंगी तो आप लोगों को फ़ायदा मुमकिन में से मिलेगा। चीज़ें अगर आप लोगों के लिए प्लान्ड ना हुई तो आप लोगों के लिए चीज़ें प्रॉब्लमैटिक हो सकती हैं, और इसी चीज़ को आप लोगों को अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा इस हफ्ते में देखा जाए तो आप लोगों के खानगी माहौल में खुशबख्ती नज़र आती है, लेकिन प्रॉपर्टी से जुड़े हुए मामलात, सवारी से जुड़े हुए मामलात आप लोगों के लिए थोड़े से एहतियात के हामिल हैं। आप लोगों को हर सूरत में चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए दूसरे मुखलिस लोगों की मावनत ज़रूर शामिल हाल रखनी चाहिए। मोहब्बत से जुड़ी हुई चीज़ों में ऑन एंड ऑफ थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग्स होने के चांसेस हैं, लेकिन वो मिसअंडरस्टैंडिंग्स इतनी बढ़ेंगी नहीं कि खुदा ना खास्ता उसमें कोई मसला या प्रॉब्लम आ जाए, चीज़ें निस्बतन सुलझने की तरफ आएंगी। इसके अलावा इसी हफ्ते में देखा जाए तो ये हफ़्ता आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों की खुद अतमादी के बढ़ावे के साथ साथ आप लोग कहीं ना कहीं पे दूसरों को अपनी ज़िंदगी में जो शामिल करना चाह रहे थे, दूसरों के साथ मिल के जो चीज़ों को लेके चलना चाहते थे, उसमें भी आप लोगों को इंशाल्लाह कामयाबी बहुत अच्छे अंदाज़ में मिल जाएगी। चीज़ें आप लोगों के लिए फेवरेबल पोजीशन पे नज़र आती हैं। इस हफ्ते में आप लोग अगर किसी भी तौर के पर नई चीज़ों को शुरुआत में लेके आना चाहें तो उसके लिए वीकेंड का मरहला आप लोगों के लिए ज़्यादा खूबसूरत है। तो चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए, सिस्टमाइज़ करने के लिए जो मामला दब अंजाम देना चाहते हैं उसमें इब्तदाई हफ्ते से ही चीज़ों को मैनेज कर लेना आप लोगों के लिए खुशबख्त और पॉजिटिव रहेगा। इस पूरे हफ्ते में ओवरऑल अपने मामला ज़िंदगी को मज़ीद अच्छा और खुशबार बनाने के लिए आप लोग रूहानी बरकत के तौर के ऊपर जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा सफ़ेद रंग का सोमवार वाले दिन। पाइसेस बुर्ज हफ्त, पाइसेस आप लोगों के लिए पूरा हफ्ता देखा जाए तो नस्बतन इस हफ्ते में आप लोग ज़हनी तौर के ऊपर ज़्यादा पॉजिटिव नज़र आते हैं। पिछले हफ्ते में जो थोड़ा सा फ्रस्ट्रेटेड आप लोगों की सोच था, रुझान था, जल्दबाजी थी, अग्रेशन था, गुस्सा था, तबीयत में बेचैनी थी, कोई ना कोई मसला आपकी हेल्थ के साथ जुड़ा हुआ था, लेकिन इस हफ्ते में चीज़ें निस्बतन आप लोगों के लिए कंट्रोल्ड होंगी। मसाइल, मुश्किलात, परेशानियां सुलझना शुरू होंगी। आप लोगों के चाहे रिश्तों से जुड़े हुए मसले हों, आप लोगों के चाहे करियर से जुड़ी हुई प्रॉब्लम्स हों, आप लोगों की सेहत से जुड़े हुए मसाइल हों, हर लिहाज से चीज़ों में कहीं ना कहीं पे मजबूत पहलू ज़रूर शामिल होंगे। इस हफ्ते में आप लोगों को फैमिली मेम्बर्स की सपोर्ट होगी, औलाद कहीं ना कहीं पे आप लोगों के लिए तकवीत का समा फ्राहम करेगी, आप लोगों को मोहब्बत से जुड़े हुए मसाइल जो दरपेश थे उनका सलूशन मिलना शुरू होगा। आप लोगों के लिए खुद इतमादी की बहाली का लेवल है, सफ़र करते हुए नज़र आते हैं, सफ़र आप लोगों के लिए वसीला ज़फ़र होगा। आप लोगों की सोच में बढ़ावा है, आप लोगों की खुद अतमादी के बढ़ावे के साथ साथ आप लोग अपनी तलीम से जुड़े हुए मसाइल का सलूशन फ्राहम करना, और इसके साथ ऐसे मसाइल जो कि आप लोगों को लिटिगेशन से मंसूब है, ऐसी प्रॉब्लम जो कि किसी भी तौर के ऊपर कर्ज से जुड़े हुए हैं, आप लोग इस तरह के मसाइल को भी सॉर्ट आउट करने के लिए किसी बेहतर मुशीर को अपनी ज़िंदगी में जगह दे सकते हैं, चीज़ों को उसके साथ शेयर करते हुए नज़र आएंगे। इसके साथ साथ इसी हफ्ते में आप लोग अपनी ज़िंदगी में, आप अपनी सेहत को लेके जो परेशान थे, आप अपने रिश्तों को लेके जो थोड़ा सा उलझनों की तरफ थे, आप अपने कहीं ना कहीं पे सोशली तौर के ऊपर सर्कल को लेके जो परेशान चले आ रहे थे, इस हफ्ते में चीज़ों को आप लोग खुशबख्ती की तरफ लेके आना शुरू होंगे। आप लोग माजी के दरीचों से बाहर निकलेंगे और चीज़ों को हाल में जीना शुरू करेंगे, पॉजिटिव इम्पेक्ट की तरफ आना शुरू होंगे, अपने करियर के बारे में आप लोग संजीदगी की तरफ आ जाएंगे। आप लोग कहीं ना कहीं पे कोई नई इन्वेस्टमेंट्स का इरादा रख सकते हैं, आप लोग कहीं ना कहीं पे कुछ नई रिफॉर्म्स का इरादा रख सकते हैं और ये रिफॉर्म्स आप लोगों के करियर से जुड़ी हैं। आप लोग कहीं ना कहीं पे कुछ नई मशागल की तरफ इन्वॉल्व रहते हुए नज़र आते हैं, तो इस एतबार से ये हफ़्ता आप लोगों की ज़िंदगी में ज़्यादा खुशगवार और पॉजिटिव होगा। इस पूरे हफ्ते में ओवरऑल मामला ज़िंदगी को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए आप लोग रूहानी बरकत के तौर के ऊपर जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा
جمعے والے دن حسب تفریق کسی بھی سفید رنگ کی چیز کا۔ میرے ویکلی پروگرام سے امید ہے کہ آپ لوگوں نے پورے ہفتے کو بہت اچھے انداز میں پلان آؤٹ کیا ہوگا۔ مزید کسی بھی رہنمائی کے لیے آپ لوگ میرے پرسنل نمبرز کے اوپر مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، انشاءاللہ بشرط زندگی آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔